Hello everyone, welcome to our English class. So today we will do chapter number 4 of grade 3. The name of the chapter is Hachiko. Hachiko is the name of a dog, and in this chapter, in this story, you will came to know about the pet's love, that how the pets, they love their owner, how much they love actually. And most probably in these days, everyone has their pet. It can be a cat, dog, any parrot, any birds means. So even you love your pet, and the pets, they love you, right? So after this story, you will came to know about the pet's love. And the things which you read in this story, according that there is a movie, there is a Hollywood movie which is based on this story, the Hachiko, the dog's love story. And at the end of this video, you will find a link of the YouTube of that video, or the story, or the movie for which I am talking about here, about that real based story it is. So please watch that movie, and watch that movie with your child, so that they came to know about the love of their pets. Fine, so let's start the story. So it was a late December morning. Few people were making their way to Shibuya train station through the icy wind. I was helping my grandmother set up the newspaper stall for the day. As I was laying out colorful magazines on a stand outside the stall, a golden brown animal whizzed past me. In these lines, kya bola gaya hai? Ki late December morning, it was late December morning. Kuch log kya karte hain? Unka rasta hota hai kiske through? Shibuya train station ke through, jo ki icy wind, wahan pe bahut icy wind hoti hai, bahut thanda hota hai. And I was helping my grandmother set up the newspaper stall for the day. मैं अपनी grandmother की help करती हूँ day में newspaper stall को set करने में. As I was laying out colorful magazines on a stand outside the stall, दो stall लगाते थे, magazines and newspaper. So जो the girl who is talking right now, so she was saying कि वो कहाँ खड़ी थी. वो colorful magazine के stall पर खड़ी थी, उसके पास खड़ी थी, जो कि outside था, on a stand outside the stall, मतलब जो magazine का stall था उसके outside में वो खड़ी थी. A golden brown animal whizzed past me. अच्छा, whizzed का मतलब होता है move quickly. तो एक golden brown animal उसके पास से बहुत जल्दी से move किया. It's a wolf, I screamed and dashed behind the magazine stand. Screamed means hota hai high pitch sound. Jaise hum ekdam chilla ke nahi bolte suddenly, jaise suppose you are walking somewhere and ek dog aapke samne se hoke nikal jaye, jo bahut can be a large in size. To aap ekdam dar jate ho, you scared, and ekdam aap awaaz lagate ho. To same, in the same way usne bola, it's a wolf. I scream, मैं डर गई एक high pitch में, and dash behind the magazine stand. Dash means run करना, और वो एकदम quickly magazine stand के पीछे चली गई. No reason, he is just an Akita puppy, said Dr. Ueno, rushing down the pavement to calm me. Chen क्या होता है? जैपनीज वर्ड होता है जो कि अफेक्शन दिखाने के लिए यूज़ किया जाता है बच्चों को. जब हम बच्चों को जापनीज में बुलाते हैं तो उनके नाम के पीछे चैन लगा देते हैं. सो नो री चैन, जो गर्ल यहाँ पे बात कर रही है, दैट शी वॉज हेल्पिंग यू नो हर ग्रैंड मदर, तो हु वॉज शी? शी वॉज री चैन. तो डॉक्टर रिवेनो कहते हैं, नो री चैन, he is just an Akita puppy. Akita क्या होता है? Akita, it's a breed of dog जो कि जापान में होते हैं, breed of dog, उनको Akita कहते हैं. तो ये just एक Japanese puppy है, डॉक्टर रिवेनो ने कहा, जो कि rushing down pavement to calm me. calm का मतलब होता है शांत करना, शांत मतलब जैसे अगर कोई डरा हुआ है तो उसे शांत करना, उसे हम calm करना कहते हैं. pavement क्या होता है? जैसे
द स्पेस टू वॉक, जो स्पेस दिया जाता है, जैसे आप रोड साइड में पेवमेंट होता है, जैसे हम फुटपाथ भी बोलते हैं तो उसे हम पेवमेंट बोलते हैं, वहाँ से नीचे उन्होंने मुझे काम किया। कोनिचीवा डॉक्टर यूएनो ग्रीटेड माई ग्रैंड मदर एज शी स्टेप्ड आउट ऑफ द न्यूज़ पेपर स्टॉल एंड रीच्ड आउट टू होल्ड माई हैंड कम्फर्टिंगली। कोनिचीवा क्या होता है, इट्स अ वे ऑफ ग्रीट। जैसे हम जब किसी को ग्रीट करते हैं इन इंडिया तो हम नमस्ते बोलते हैं, थोड़ा सा बैंट होते हैं, नमस्ते करते हैं। इन द सेम वे आपने मूवीज़ वगैरह या किसी सीरियल में देखा होगा जापनीज किस तरीके से ग्रीट करते हैं एक दूसरे को, तो इन द सेम वे कोनिची क्या होता है, ग्रीटिंग वर्ड होता है। तो डॉक्टर यूएनो को उसकी ग्रैंड मदर ने ग्रीट किया और वो थोड़ा न्यूज़पेपर जो स्टॉल था उससे थोड़ा सा बाहर आई, शी स्टेप्ड आउट, उन्होंने कुछ कदम अपने स्टॉल के बाहर रखे एंड रीच्ड आउट टू होल्ड माई हैंड कम्फर्टेबली और कम्फर्टिंगली, और उन्होंने मेरे हाथ को कम्फर्ट। हाउ आर यू मिसेस डिसूके, डॉक्टर यूएनो सेड बोइंग रिस्पेक्टफुली। मिस्टर डॉक्टर यूएनो जो थोड़े से बो हुए, वो मीन्स थोड़ा सा झुकना रिस्पेक्टफुली, उन्होंने मिसेस डिसूके से पूछा हाउ आर यू, आप कैसे हैं। री चैन आई होप यू हैड अ गुड हॉलीडे इन योर विलेज। री चैन मैं आशा करता हूँ कि जो तुम्हारी हॉलीडेज थी वो काफ़ी अच्छी बीती होंगी विलेज में। ही सेड टर्निंग टू मी, उन्होंने ये सब मुझसे कहा व्हेन ही टर्न टू मी। आई नॉडेड, नॉडेड मीन्स होता है व्हेन यू शेक योर हेड, जब आप सिर हिलाते हो हाँ या ना में। सो आई नॉडेड स्टिल क्राउचिंग, और क्राउचिंग का मतलब होता है कि जैसे हम झुक कर किसी की तरफ फॉरवर्ड की, जैसे फॉरवर्ड की आप सपोज़ जैसे कि डॉग आया है और आपको उसके पास जाना है तो आप थोड़ा झुक कर जाते हैं, दैट इज़ द वे। आई एम सॉरी हचिको स्केयर्ड यू, कम मीट हिम। डॉक्टर यूएनो स्माइल्ड इनकरेजिंगली। इनकरेजिंगली का मतलब होता है व्हेन समवन इनकरेज यू, जब आपकी कोई हिम्मत बढ़ाता है उसे बोलते हैं। सो डॉक्टर यूएनो ने हंसी के साथ, जैसे एक स्माइल के साथ उसको इनकरेज किया कि आई एम सॉरी कि हचिको ने तुम्हें डराया, प्लीज़ कम एंड मीट हिम, आओ और इसके साथ मिलो। एज दिस पिक्चर इज़ गिवन इन योर बुक, सो दिस इज समथिंग इज टॉकिंग एज वी हैव डन इन आर अर्लियर पेज। Dr. Yueno was a professor at the Tokyo Imperial University. He often bought magazines from us. My grandmother had known him for years. I realized he had got himself a pet dog when I was away on my school holidays to visit my parents. She was saying ki Dr. Yueno kaun the, who was Dr. Yueno? Dr. Yueno was a professor at the Tokyo Imperial University, yahan ke wo professor the, aur wo aksar unki jo grandmother thi unse magazines khareedte the, that's why jo uski grandmother thi wo kafi saalon se unko jante thi। And I realized, mujhe ye realized hua ke Dr. Yueno ko ye pet tab mila jab when she was away, जब वो वहाँ यहाँ नहीं थी, and she was in village on school holidays to visit her parents, जब वो अपने parents से मिलने गाँव गई थी, village गई थी, तब उस duration में Dr. Yueno को ये pet मिला। Good morning Dr. Yueno, I said as I walked up to him slowly, मैं धीरे धीरे उनकी तरफ गई, and I said good morning Dr. Yueno, I bent forward and carefully extended my face to Hachiko in friendship। मैं बेंट हुई, थोड़ा सा आगे गई, एंड केयरफुली मैंने अपनी फिस्ट क्या होती है, जैसे फिंगर्स होती है ना, जैसे आप कुछ मुट्ठी बना के जब आप फिंगर्स को एकदम स्ट्रांग मुट्ठी बना लेते हैं, तो उस तरीके से उसने हचिको की तरफ हाथ बढ़ाया फॉर द फ्रेंडशिप। He licked it quickly and wagged his tail back and forth till his whole body shook. We laughed to see him so happy. उसने lick किया, आपने देखा होगा if you have pet at your home, so आपने देखा होगा जब आप उनको प्यार करते हो तो वो lick करते हैं आपके हाथ को, cheek को, ऐसे करते हैं ना, it shows that they love you. So उसने lick किया and wagged his tail,
वेग्ड होता है मूव करना. उस जैसे आपने ये भी देखा, नोटिस किया होगा, आप कभी करना, इफ़ यू हैव द पैट एट योर होम ना, सो जस्ट डू दैट आफ्टर दिस स्टोरी. जब आप उन्हें प्यार करेंगे तो उनकी टेल होती है ना, वो बहुत जल्दी जल्दी मूव करती है, बिकॉज दे वॉन्ट द लव एंड दे वॉन्ट टू शो देयर लव. एंड फोर टेल हिज होल बॉडी शुक, और वो अपनी पूरी बॉडी को हिलाते एकदम. We laughed to see him so happy. और हम सब हंसे उसको इतना खुश देखते हुए. See you soon, said Dr. Ueno as he waved to the three of us and entered the station. Dr. Ueno स्टेशन के अंदर एंटर कर रहे थे तो उन्होंने हम तीनों को वेव, वेव का मतलब होता है इशारा करना, बोला सी यू सून, कि मैं तुम्हें जल्दी वापस मिलता हूँ. एंड ही शट द ट्रेन स्टेशन डोर बिहाइंड हिम टू कीप द कोल्ड ड्रॉट आउट. जो एक ठंडी हवा चल रही थी उससे बचने के लिए ही शट द ट्रेन स्टेशन डोर. जैसे वो गए तो उन्होंने अपने पीछे डोर बंद कर दिया. एज ईच ऑफ द पैसेंजर्स वॉकड इन एंड आउट ऑफ द स्टेशन, दे केयरफुली शट द डोर बिहाइंड दैम टू कीप अवे द कॉल्ड. जितने लोग पैसेंजर्स वहाँ पे आ रहे थे या जा रहे थे, इन एंड आउट, दे ऑल शट द डोर. दे केयरफुली शट द डोर बिहाइंड दैम. वाई? बिकॉज दे वॉन्ट टू कीप अवे द कोल्ड. हचिको लुक्ड ऑन लॉन्गिंगली टूवर्ड्स द डोर फॉर सम टाइम. हचिको की हैबिट थी कि वो कुछ टाइम तक वहाँ खड़े होकर उस डोर को देखता रहता था, एंड देन टर्न टू वॉक होम, और उसके बाद वो टर्न हो जाता था अपने घर के लिए. आई फॉलोड हचिको फ्रॉम अ सेफ डिस्टेंस. वेन ही रेन इन टू डॉक्टर यूएनोज गार्डन, आई वेव टू हिम टू से गुड बाय एंड रश टू माई स्कूल. मैंने भी थोड़ा, जब हचिको अपने रास्ते के लिए टर्न हुआ, व्हेन ही टर्न टू वॉक होम, मैंने उसको फॉलो किया हचिको, कब तक, जब तक कि वो सेफ डिस्टेंस तक ना पहुंच जाए. एंड जब वो डॉक्टर यूएनोस के गार्डन तक पहुंचा, देन आई वेव टू हिम, मैंने उसको इशारा किया दैट गुड बाय एंड आई रश टू माई स्कूल, और मैं अपने स्कूल चली गई. इन द इवनिंग I returned to our stall to help my grandmother pack the unsold magazines and newspaper. अब इवनिंग में क्या होता था, मैं वापस स्टॉल पर जाती थी अपनी ग्रैंड मदर की हेल्प करने के लिए, जो अनसोल्ड मैगजीन्स और न्यूज़पेपर होते थे उनको पैकिंग करने के लिए. आई सॉ हचिको वेटिंग नियर आउट स्टॉल, लुकिंग ईगरली एट द डोर टू द शिबुया स्टेशन. मैंने देखा कि जो हचिको है वहाँ वेट कर रहा था स्टॉल के बाहर, और बहुत ईगरली देख रहा था डोर पर, जो कि शिबुया का स्टेशन था. आई पैटेड हिम, मैंने उसे प्यार किया थोड़ा सा. ही गॉट द लिटिल पीस ऑफ सुरुमे. गॉब्ड क्या होता है, ईट क्विकली, सॉरी गॉबल्ड. आई पैटेड हिम, ही गॉबल्ड द लिटिल पीस ऑफ सुरुमे. गॉबल्ड होता है ईट क्विकली, सुरुमे होता है, ये सी फूड होता है एक्चुअली जो जापानीज खाते हैं. सो उसने बहुत जल्दी से वो पीस खा लिया. एंड आई गेव हिम फ्रॉम माई स्नैक बॉक्स, उसने अपने स्नैक बॉक्स से उसको निकाल के दिया. एज आई नील डाउन टू पे विद हिम, मैं नील का मतलब होता है घुटनों के पल बैठना. टू पे विद हिम, सॉरी टू प्ले विद हिम, ही वेग्ड हिज टेल एंड विम्पर्ड जॉयफुली. उसने फिर से अपनी टेल मूव की एंड विम्पर जॉयफुली. विम्पर होता है मेरा लो क्राइंग नॉइज, बहुत धीरे से और क्राइंग नॉइज निकालना, उसने जॉयफुली निकालना स्टार्ट कर दिया. ही रोल्ड ओवर एंड अलाउड मी टू रब हिज बेली. फिर वो नीचे रोल होने लगा, जैसे रोल होता है ना इधर उधर करवटे लेना, और उसने मुझे अलाउ किया कि मैं उसकी बेली को रब कर सकूँ, एज यू विल सी इन द पिक्चर. थ्रू हिज प्ले However, Hachiko often paused to look at the station store. जब वो खेल रहा था तब भी वो हचिको बार बार क्या करता था, पॉज लेके स्टेशन के डोर को देखता था. विद हिज स्मॉल आईज, इरेक्ट ईयर एंड लार्ज कर्ल टेल हेल्ड ओवर हिज बॉडी, ही वुड स्टैंड इन अटेंशन टू चेक इफ डॉक्टर यूएनओ वाज बैक. अपनी छोटी सी आँखों से, इरेक्ट ईयर का मतलब होता है जैसे डॉग के आपने देखे जो उनके ईयर खड़े रहते हैं,
लार्ज कर्ल टेल, अपनी कर्ल जो टेल होती है उसको हेल्ड ओवर हिज बॉडी, अपनी बॉडी के ऊपर गिरा के, ही वुड स्टैंड इन अटेंशन, वो बिल्कुल एकदम सीधा खड़ा रहता था. वाई? बिकॉज टू चेक इफ डॉक्टर यूएनओ वॉज बैक, कि डॉक्टर यूएनओ वापस आएंगे. वैन डॉक्टर यूएनओ वॉकड आउट ऑफ द डोर वेविंग टू हचिको, ही यल्ड एंड शुक विद जॉय टू सी द प्रोफेसर. जब डॉक्टर यूएनओ वापस डोर से वापस बाहर निकलते थे और हचिको को वेव करते थे, इशारा करते थे, ही यल्ड. यल्प का मतलब होता है बार्क इन हेल्प. जब एक आपने देखा होगा ना कि वैन इफ़ यू हैव पैट डॉग एट योर होम, सो वैन यू रिटर्न एट योर होम आफ्टर द स्कूल और समवेयर, सो वो किस तरीके से साउंड निकालते हैं आपको प्यार करने के लिए. इन द सेम वे द डॉग डिड. ही शुक विद जॉय टू सी द प्रोफेसर, और अपनी बॉडी को वो पूरा हिलाते हैं जब वो अपने किसी पर्सन को देखते हैं अपने सामने. एज सून एज डॉक्टर यूएनओ स्टेप्ड ऑन टू द पेवमेंट, जैसे ही उन्होंने पेवमेंट पर अपने स्टेप रखे, ही जम्प्ड अप प्लेसिंग हिज फोर पॉज ऑन द प्रोफेसर्स थाई. उसने एकदम से अपने जो आगे के पंजे थे, फोर पॉज होता है जो आगे के पैर होते हैं, उसने एकदम प्रोफेसर की थाई पर रखे. डॉक्टर यूएनओ हग्ड हिज पैट ईगरली एज ही नॉडेड टू मी. डॉक्टर यूएनओ ने अपने पैट को ईगरली, बहुत ईगरली का मतलब होता है जिस चीज़ को आप बहुत चाहते हो, इस तरीके से उसको हग किया. एज ही नॉडेड टू मी, और उन्होंने मुझे भी, जैसे कि वो उसको कर रहा था, रीच एंड को कर रहा था. ही स्पोक लविंग वर्ड्स टू हचिको, उन्होंने कुछ प्यार के वर्ड्स हचिको को बोला. एज दे मेड देयर वे होम, और फिर वो अपने घर की तरफ चले गए. लिटिल डिड आई नो दैट आई वॉज गोइंग टू सी दिस लवली रीयूनियन एवरी डे फॉर मैनी मैनी मंथ्स. उसे पता था कि वो ये चीज काफ़ी बार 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 महीने में, एवरी डे, मैनी मैनी मंथ्स के लिए, मतलब डेली पता नहीं कितने महीने वो ये चीज़ बार बार देखेगी. हचिको केम एवरी डे टू सी ऑफ एंड रिसीव डॉक्टर यूएनओ. आई हैड डिवलप्ड अ डीप फ्रेंडशिप विद हचिको. इनफैक्ट मैनी रेगुलर पैसेंजर्स एट द शिबुया स्टेशन वर फ्रेंड्स विद हचिको. दे एडमायर्ड द डॉग्स लव फॉर डॉक्टर यूएनओ. हचिको डेली आता था डॉक्टर यूएनओ को रिसीव करने, सी ऑफ करने. एंड आई हैड डेवलप अ डीप फ्रेंडशिप विद हचिको, और मैंने भी हचिको से बहुत गहरी दोस्ती डेवलप कर ली. इनफैक्ट वहाँ पर जो रेगुलर पैसेंजर्स थे जो शिबुया स्टेशन से आते थे जाते थे, दे ऑल डेवलप द फ्रेंडशिप विद हचिको, और वो एडमायर करते थे. मतलब एडमायर का मतलब होता है तारीफ करना किसी चीज़ की, प्रशंसा करना कि कितना प्यार है डॉग का डॉक्टर यूएनओ के लिए. The evening of 21 May 1925, however, was different. जो 21 May 1925 की evening थी, however, was different. वो बहुत ही अलग थी. हचिको somehow was not interested in our usual games. हचिको जो daily करता था उसमें वो interest नहीं दिखा रहा था. When the time for Dr. Yuano's return got closer, जैसे ही Dr. Yuano का time वापस आने के लिए पास आता जा रहा था, हचिको stood up अलर्टली. हचिको एकदम स्टूड हो गया, खड़ा हो गया. अलर्टली मतलब बिल्कुल एकदम अलर्ट होके स्टेयरिंग एट द डोर. वो डोर को घूरे जा रहा था. द डोर ओपन एंड शट सेवरल टाइम्स दैट इवनिंग एज पीपल वॉकड इन एंड आउट ऑफ द स्टेशन. डोर ओपन होता था, शट होता था सेवरल टाइम्स, काफ़ी बार उस इवनिंग. एज पीपल वॉकड इन एंड आउट ऑफ द स्टेशन, मतलब जैसे जैसे लोग आते थे जाते थे तो वो डोर काफ़ी बार शट एंड ओपन हुआ. बट डॉक्टर यूएनओ डिड नॉट वॉकड आउट. बट डॉक्टर यूएनओ वहाँ से वापस नहीं आए. आई नेल्ड बिसाइड हचिको हगिंग हिम एज वी वेटेड टुगेदर. मैं वापस हचिको के पास बैठी ऑन नीज और उसको हग किया, जैसे कि हम दोनों ही उनका वेट कर रहे थे एक साथ. अ लाइट ड्रिजल स्टार्टेड एज इट बिगेन टू गेट डार्क. और ड्रिजल क्या होता है? बारिश होना, हल्की फुल्की बारिश होना. वो स्टार्ट हो चुकी थी
और अंधेरा होने वाला था. रीच एंड इट्स टाइम टू गो होम, सेट माई ग्रैंड मदर लेवरिंग द शटर्स ऑफ आवर न्यूज़ पेपर स्टॉल. मेरी ग्रैंड मदर ने स्टॉल न्यूज़ पेपर स्टॉल के शटर डाउन करते हुए मुझे कहा कि रीच एंड इट्स टाइम टू गो होम, कि घर जाने का टाइम हो गया है. बट सोबो, डॉक्टर यूवेनो इज़ नॉट बैक फ्रॉम हिज वर्क येट, आई सेड वरीडली एज आई लेट माई आर्म सिंक इन टू हचिकोज वॉर्म कोट. बट सोबो, सोबो का क्या होता है, ग्रैंड मदर. तो सोबो मीन्स ग्रैंड मदर इन जापनीज. डॉक्टर यूवेनो तो वापस नहीं आए हैं अभी तक, मैंने वरीड होके कहा, टेंशन हो रही थी. एज आई लेट माई आर्म्स सिंक इन टू हचिकोज वॉर्म कोट, मैंने हचिको के वॉर्म कोट में अपनी आर्म्स को सिंक कर लिया था और ऐसे करते हुए मैंने अपने ग्रैंड मदर को बोला. He is probably held up with work, Rechen, she said as she shivered a little in the late evening breeze and rain. I could not let my old grandmother walk along the long distance to our home. What she said, uski grandmother ne kya bola ki Rechen, it might be ki wo apne kaam mein busy ho gaye hon. Shiver hote hue unhone bola. जो ग्रैंड मदर थी वो शिविर कर रही थी, कपकपा रही थी थोड़ी सी. एंड वट रीच एंड थॉट दैट शी कुड नॉट लेट हर ओल्ड ग्रैंड मदर वॉक अलॉन, कि वो नहीं चाहती थी कि मैं उसकी ग्रैंड मदर इतनी दूर अपने घर अकेले जाए. एज वी वॉकड होम वी होप डॉक्टर यूवेनो वोट रिटर्न सोन, आई थॉट ऑफ हचिकोज ईगर फेस ऑफ ऑन दैट नाइट. जब हम घर वापस जा रहे थे तो हम आशा कर रहे थे कि डॉक्टर यूवेनो वापस ज़रूर आएँ, जल्द ही आएँ, बिकॉज़ हचिको वहाँ वेट कर रहा था ईगरली उस रात. नेक्स्ट डे इन द मॉर्निंग आई फाउंड हचिको सिटिंग वेयर आई हैड लेफ्ट हिम द प्रीवियस नाइट. जब हम नेक्स्ट डे वहाँ गए मॉर्निंग में, व्हाट आई सॉ कि हचिको अभी तक वहीं बैठा है और उसी पोजिशन में जैसे वो छोड़ के आए थे. सोबो लुक्स लाइक हचिको हैजंट गॉन होम एट ऑल, I told my grandmother and ran ahead to hug Hachiko. मैंने अपनी ग्रैंड मदर को बोला कि ग्रैंड मदर देखो हचिको अभी तक मेरे ख्याल से घर वापस नहीं गया है. और एंड आई हग्ड हिम, हचिको को हग किया. ही वेग्ड हिज टेल वीकली, उसने अपने टेल को मूव किया वीकली, कमज़ोर तरीके से. हिज कोट वॉज वेट, उसका कोट पूरा गीला हो चुका था. हिज ब्लीडिंग आईज लुक्ड फ्रॉम मी टू द स्टेशन डोर, उसकी प्लीड का मतलब होता है जैसे एक हेल्प जैसे मांगते हैं ना कोई, तो उसकी ऐसी आंखें, दुखी दुखी आंखें डोर की तरफ देख रही थी और मुझे भी देख रही थी. सोबो पुट आउट सम वॉर्म मिल्क फ्रॉम हर फ्लास्क एंड ऑफर इट टू हचिको. सोबो ने, जो ग्रैंड मदर थी, उन्होंने थोड़ा सा वॉर्म मिल्क अपने फ्लास्क के ऑफर किया, हचिको को दिया. एंड ही लिक्ड इट ग्रेटफुली, हचिको ने उसे लिक कर लिया. Thank you, Mrs. Desuke, said an elderly man as he walked up to us from where he had been waiting. एक elderly, एक एज में बड़ा आदमी आया हमारी तरफ और उन्होंने हमें थैंक यू बोला. दैट थैंक यू मिसेज डिसुके, फ्रॉम वेयर ही हैड बीन वेटिंग, और वो वहाँ पर वेट भी कर रहा था. आई एम मिस्टर कोबायाशी, डॉक्टर यूवेनोज गार्डनर. कौन था ये? डॉक्टर यूवेनो का गार्डनर था. द प्रोफेसर हैड ऑफन स्पोकन टू मी अबाउट यू एंड योर लवली ग्रैंड डॉटर. प्रोफेसर ने मुझे आपके और आपके लवली ग्रैंड डॉटर के बारे में मुझे बताया है. आई एम सॉरी टू से डॉक्टर यूवेनो पास्ड अवे सडनली टू एट वर्क येस्टरडे. आई एम सॉरी, मैं माफ़ी चाहता हूँ, बट डॉक्टर यूवेनो लास्ट डे ही अपने वर्क प्लेस पर ही पास्ड अवे, मतलब वो नहीं रहे. सोबो एंड आई वर शॉक टू हेयर दिस न्यूज़. मैं और मेरी ग्रैंड मदर हम हैरान हो गए ये न्यूज़ सुनकर. आई हैव बीन ट्राइंग टू टेक हचिको होम सिंस मिडनाइट, ही सेड सॉफ्टली. उसने बहुत सॉफ्ट तरीके से बोला कि वो बहुत, वो लास्ट नाइट से ट्राई कर रहा था हचिको को घर ले जाने के लिए. वी हेल्प मिस्टर कोबायाशी टेक हचिको होम, बट इन द इवनिंग हचिको वॉज बैक हिज ब्राउन आईज intently fixed at the station's entrance door. हमने मिस्टर कोबायाशी को हेल्प किया ताकि वो हचिको को घर वापस लेके जाएं, बट इन द इवनिंग, लेकिन इवनिंग में क्या हुआ, हचिको वॉज बैक.
वो वापस आ गया। उसकी ब्राउन आईज फिक्स्ड एकदम स्टेशन के डोर पर देख रही थी। ही लिक्ड माई पाम एंड एक्सेप्ट दिस रूम में बट ही डिड नॉट रोल ओवर और जंप एनी मोर। उसने मेरा पाम लिक किया, शुरू में एक्सेप्ट किया, जो कि एक सी फूड जैसे कि मैंने लास्ट टाइम इस चैप्टर में हमने पढ़ा है, ऑफर किया। ही ईट, ही एक्सेप्टेड, बट उसने नॉर्मल जैसे वो करता था कि अपनी बॉडी को रोल करना या जंप करना, ही वॉज नॉट डूइंग एनीथिंग। थ्रू रेन और स्नो हचिको ऑलवेज वेटेड एट द एज ऑफ द पेवमेंट नियर आवर न्यू सुपर स्टॉल फॉर डॉक्टर जुवेनो। चाहे रेन हो स्नो हो, हचिको हमेशा वहाँ पेवमेंट के एज पर बैठकर डेली न्यू सुपर स्टॉल के वहाँ पर डॉक्टर जुवेनो का वेट करता था। ही वेटेड एवरी इवनिंग टिल द लास्ट ट्रेन पुल्ड आउट ऑफ द स्टेशन। वो एवरी इवनिंग वहाँ वेट करता था जब तक कि लास्ट ट्रेन वहाँ से ना चली जाए। देन ही वुड वॉक अवे स्लोली इनटू द नाइट। फिर वो धीरे धीरे नाइट में वहाँ से चला जाता था। ही वेटेड दिस वे टिल हिज लास्ट ब्रेथ ऑलमोस्ट 10 years लेटर। उसने वहाँ अपने डॉक्टर जुवेनो का वेट किया अपनी लास्ट ब्रेथ तक। इट अप्रॉक्स 10 years, 10 साल उसने वहाँ वेट किया इस तरीके से, डेली मॉर्निंग में आना, इवनिंग में उसको रिसीव करना इस तरीके से। एट द बिजी शिबुया स्टेशन टू दिस डे यू कैन सी द ब्रॉन्ज स्टैचू ऑफ हचिको ईगरली वेटेड फॉर डॉक्टर जुवेनो। शिबुया स्टेशन पर आप देखेंगे जो कि वहाँ पर बहुत रश होता है, बिजी शिबुया स्टेशन, टू दिस डे आज के दिन आप देखेंगे यू कैन सी द ब्रॉन्ज स्टैचू। एक ब्रॉन्ज स्टैचू वहाँ बनाया गया है हचिको का, जिस तरीके से वो डॉक्टर जुवेनो का वेट करता था इन द सेम वे एक वहाँ पे स्टैचू बनाया गया है ब्रॉन्ज। द प्लेस नियर द स्टैचू इज़ अ हैप्पी मीटिंग पॉइंट फॉर फैमिलीज एंड फ्रेंड्स। जो उसके आस जो स्टैचू के पास का प्लेस है उसको बोला गया है हैप्पी मीटिंग पॉइंट फॉर फैमिलीज एंड फ्रेंड्स, जस्ट एज हचिको वुड हैव लाइक्ड। जैसे कि हचिको अपने डॉक्टर, अपने ऑनर जो जिसको वो प्यार करता था डॉक्टर जुवेनो, जिस तरीके से वो उसका वेट करता था, उसको देखते हुए उसके स्टैचू के आसपास का जो एरिया है उसको एक नाम दिया, हैप्पी मीटिंग पॉइंट फॉर फैमिलीज एंड फ्रेंड्स। सो दिस इज़ ऑल अबाउट द स्टोरीज ऑफ हचिको एंड हिज ऑनर डॉक्टर जुवेनो। एक इट शोज अ लव बिटवीन दीज टू। सो दिस इज द स्टोरी, आई होप यू हैव एन्जॉयड दिस स्टोरी। प्लीज़ वॉच द मूवी एज I will mention the link in description, so please find that. Thank you so much.